सोल मां भी टप्पिया सतार मां भी टप्पिया। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए फिर से अमेजिंग, जिसमें मैं आपको, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये है मेरी एक 12 वोल्ट की मोटर, और इस पर मैंने ये जो आगे प्लास्टिक जो लगाया हुआ है ना फ्रेंड्स, ये जो हमारा बॉल पेन आता है ना, उसकी रिफ़िल जो होती है खाली वाली, उसका एक टुकड़ा, और ये हमारा छोटा वाला नॉर्मल 5 रुपीज़ का जो पेन आता है उसकी रिफ़िल। तो फ्रेंड्स, ये कहाँ काम आने वाले मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो आप पूरा देखते रहिएगा। और वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आप हमारी ऐसी अमेजिंग वीडियो ज़रूर देख सकें। और फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, ये है एक मोटर जो होती है ना हमारी छोटी, उसके अंदर से मैंने ये रोड ये निकाली है, जो जिस पे हम कॉपर की वाइंडिंग की हुई थी, वो सब मैंने निकाल लिया। और इसको निकाल कर इसको मैंने एक छोटी सी मैंने एक ग्राइंडर मशीन बनाई थी पहले, उससे धार कर दिया। और ये छोटा वाला जो रिफ़िल का टुकड़ा है, पहले हमको इसको काट लेना है। मैं सीज़र की मदद से काट रहा हूँ, आपके पास जो भी हो उसकी मदद से आप काट सकते हैं। और काटते वक्त ज़रा अपना ध्यान रखें। और फ्रेंड्स, इसको हम पहले इस छोटी वाली जो 5 रुपीज़ का पेन आता है ना, इसकी खाली रिफ़िल में डाल देंगे। क्या है कि उस 12 वोल्ट की मोटर पे ये अटैच नहीं हो सकता, और उस पे वो जो है बॉल पेन का ही रिफ़िल अटैच हो सकता है। और ये जो रिफ़िल है, ये इस बॉल पेन की रिफ़िल में ढीला पड़ रहा है, ये जो मेरा बर्मा जो है फ्रेंड्स, जो मैंने बनाया खुद से। और फिर मैं इसमें लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा है इसको मैं काट लेता हूँ। और फिर ये जो हमने इस पे रिफ़िल चढ़ाई है, तो ये अब उस बॉल पेन वाली जो मैंने मोटर पे रिफ़िल लगाई है उसमें एकदम बराबर से फिट हो जाएगा। तो देख सकते हैं, आपको मैं बता रहा हूँ किस तरह से ये लूज़ रह रहा है, तो मैंने इसीलिए इस पे रिफ़िल चढ़ाई है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो समझ में आ रही होगी। तो हमें इसके अंदर इसको अच्छे से लगा देना है। फ्रेंड्स, माफ़ी चाहता हूँ, मैं वीडियो बहुत लेट ला रहा हूँ अभी, क्योंकि मैं वर्क करता हूँ ना फ्रेंड्स, तो मुझे टाइम नहीं मिल पाता एक्चुअली। लेकिन मैं वीडियो टाइम पे लाने की कोशिश करूँगा। आप सभी लोग मेरी मदद कीजिएगा, बस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस पे मैं सिंपली फेविक्विक, ये जो होती है मेरे पास वेगा क्विक जो है LP जिसको बोलते हैं हम, 35 से 40 रुपये की ये मिल जाएगी आपको हार्डवेयर के शॉप पे। मैं इसको इस पर लगा रहा हूँ ताकि ये लूज़ ना रहे। और इस पर अच्छे से लगाने के बाद फ्रेंड्स, ये ध्यान रखें अपना हाथ ना चिपका ले। थोड़ा इसका मेरा ये मुंह नहीं लगा, मुंह खुला हुआ नहीं था, तो इसलिए मैंने कैंची से खोल लिया इसका। तो फ्रेंड्स, इसको लगाने के बाद सिंपली हमें इसके अंदर लगा देना है इसको, और आगे की वीडियो में आपको बताता रहूँगा। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको कुछ भी चीज़ कोई डाउट ना रहे। सब डाउट आपके इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, ये हो चुकी है लगभग से ऑलमोस्ट हमारी ड्रिल मशीन जो है, मिनी ड्रिल मशीन होममेड, जो तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। और ये एक कुछ सेकंड्स के लिए हम इसको रखेंगे ताकि ये सूख जाए। और ये मेरा एक वायर निकल गया था, तो मैं अभी टाइम पर ही इसको ऐसे ही लगा रहा हूँ, सोल्डरिंग नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, और अब मैं आपको बताऊंगा कि मैं इसको कैसे चलाऊंगा। सिंपली आपने मेरी पहले ग्राइंडर वाली वीडियो में देखी होगी, नहीं देखी हो तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप चेक कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन को भी चेक करते रहिएगा फ्रेंड्स। और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले, कोई भी चीज़ अगर आपको समझ में ना आए। तो ये है मेरा 12 to 13 वोल्ट का चार्जर अडेप्टर, जिसको मैं लगाकर डायरेक्ट बोर्ड से कनेक्ट करता हूँ, क्योंकि मेरे पास 12 वोल्ट बैटरी को एक्स्ट्रा ऐसे नहीं पड़ी है। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताना चाहूँगा, मुझे लगता है कि आपको भी जानकर खुशी होगी, मैंने एक इलेक्ट्रिक साइकिल भी बनाई थी फ्रेंड्स, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूँगा, तो आप उसको भी देखिएगा और बताइएगा कैसी लगी है। तो फ्रेंड्स, अब सिंपली इसको चालू करेंगे हम, और ये देख सकते हैं आप, ये चालू हो चुकी है। और स्टार्ट होने के बाद में फिर अब हम इस लकड़ी में इसको होल करके देखेंगे कि ये किस तरह से काम करती है या नहीं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, ये अच्छे से वर्क तो कर रही है। थोड़ा मेरा चार्जर का पावर लो है, तो थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, लेकिन ये वर्क करती है फ्रेंड्स सिंपली। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ, तो ये अच्छे से वर्क तो कर रही है फ्रेंड्स। और हमें इसको और बेटर वर्क कर सकती है, इसको हमको पावर अच्छा देना होगा। मेरा चार्जर थोड़ा लो पावर देता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आप अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी चीज़ अच्छी या कुछ चीज़ अच्छी नहीं लगी हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं फिर अगली वीडियो में सुधार करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स, फिर से हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। देखिएगा, अब इस लकड़ी के आर पार होल करके देखेंगे हम। तो फ्रेंड्स, अगर
आपको इस वीडियो में कुछ भी डाउट होना तो आप प्लीज़ यार कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। और जो भी हमारा पहले जो पुराने हमारे सब्सक्राइबर भाई लोग जो है मेरे हमारे फैमिली मेम्बर, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद। वो भी अगर हमारी वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे लाऊं फ्रेंड्स, तो थोड़ा कन्फ्यूज़न पे रहूँगा मैं, तो कन्फ्यूज़न पे रहूँगा कि मैं कन्फ्यूज़ ही रहता हूँ क्योंकि मुझे इतना टॉपिक सूझता नहीं है, क्योंकि मैं वर्क भी करता हूँ फ्रेंड्स, और वर्क के साथ मुझे यूट्यूब पे थोड़ा मुझे मुश्किल आता है, लेकिन फिर भी मैं लाता रहता हूँ अपने प्यारे सब्सक्राइबरों के लिए। तो फ्रेंड्स अगली वीडियो भी इंशाल्लाह जल्दी बहुत जल्द आने वाली होगी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये वर्क कर ही रहा है। वैसे मेरी मशीन अच्छे से वर्क कर रही है। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कर दीजिए एक लाइक। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर द वॉचिंग माय वीडियो गाइस। तो बाय बाय, जय हिंद।